बात करेंगे सिरप की। खांसी की सिरप से बच्चों की मौत के मामलों के बीच सेंट्रल कमेटी की टीम सरना डूंगर लाइसेंस फार्मा की फैक्ट्री में पहुंची। टीम पिछले 7 घंटे से यहां जांच में जुटी रही। जांच दल के किसी भी सदस्य ने अब तक बाहर आकर मीडिया से बात नहीं की है। फैक्ट्री की टीम ने जांच की कमेटी ने उत्पादन प्रक्रिया, कच्चे माल की क्वालिटी और रिकॉर्ड की जांच शुरू की है। अगर जांच में टीम फैक्ट्री प्रबंधन के जवाबों से संतुष्ट नहीं हुई तो कंपनी का लाइसेंस रद्द किया जा सकता है। एनडीटीवी के कैमरे में फैक्ट्री के भीतर टीम के 2 सदस्य दिखाई दिए, लेकिन उन्होंने सवालों के जवाब देने से इनकार कर दिया। की वजह से चर्चाओं में आई काइसन फार्मा की फैक्ट्री के ताले फाइनली खुल गए हैं और इसकी वजह यह है कि सेंट्रल की टीम आज सुबह से यहां पर इस फैक्ट्री के भीतर गहन जांच पड़ताल कर रही है और पूछताछ कर रही है और ये जानने समझने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार इस फैक्ट्री में बनने वाली इस फार्मा की दवाओं के सेवन के बाद बच्चों की तबीयत कैसे खराब हुई और बच्चों की मौत कैसे हुई। ये देखिए 2 गाड़ियां आज सुबह 12 बजे से यहाँ पर हैं और जिनमें से संभवतः एक गाड़ी जिसके भीतर एक रसायन शास्त्र से संबंधित एक किताब और कुछ गेंदे के वो फूल जो इस फैक्ट्री के बाहर हमने पिछले कुछ दिनों में लगातार देखे थे रखे हुए हैं, तो संभवतः हो सकता है ये गाड़ी मैनेजर की या इस फैक्ट्री के मालिक की हो। और दूसरी गाड़ी जो कि सरकारी गाड़ी लग रही है ये राजस्थान के नंबरों की और ये गाड़ी अधिकारियों की हो सकती है। हालांकि एक तस्वीर जो हमने कैप्चर की है इस फैक्ट्री के अंदर की, जिसमें 2 सदस्य घूमते हुए नजर आए, उस तस्वीर को ये देखते हुए लग रहा है कि सेंट्रल टीम की जो जांच पड़ताल है उसी का वो हिस्सा है, उसी के मेंबर हैं और कुछ केमिकल भी इस गाड़ी के भीतर हम सीट के पास रखे हुए देख सकते हैं। कैमरामैन जसराज आपको दिखा रहे हैं। हो सकता है ये भी केमिकल इसी जांच का हिस्सा हो। लेकिन सवाल यही कि इस टीम की जांच के दौरान जो सवाल सबसे महत्वपूर्ण है कि आखिरकार राजस्थान में इस दवा को प्रतिबंधित कर दिया गया, लेकिन ये अलग बात है कि सरकार ने इस कंपनी की दवाओं के साल्ट को जो जांच पड़ताल के बाद क्लीन चिट दी, ये कहते हुए कि डेस्ट्रामेथार्फिन के सेवन से किसी बच्चे की मौत नहीं हुई। लेकिन उसके बावजूद चूंकि कंपनी सवालों के घेरे में है, लिहाजा इनकी दवाओं को बैन कर दिया गया है और फैक्ट्री के ताले पिछले 3-4 दिनों से बंद थे, फाइनली खुल गए हैं। ऐसे में हम कह सकते हैं कि कंपनी सेंट्रल की जो टीम आई है वो मालिक से पूछताछ करेगी और अगर सेटिस्फाइड नहीं होती है उनके सवालों के जवाब से, तो हो सकता है कि इस दवा कंपनी का लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा। कैमरामैन जसराज के साथ सुशांत पारिक, एनडीटीवी, जयपुर। सुशांत पारिक हमारे सहयोगी जयपुर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुशांत, आपकी थोड़ी देर पहले जो रिपोर्ट भेजी थी उसको भी हम दिखा रहे थे और उसमें साफ तस्वीरों में नजर आ रहा था कि कुछ अधिकारी जो है घूमते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये बताइए कि 7 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है, ग्राउंड पर क्या हालात है और किस तरह, क्या खबर अंदर से निकल कर आ रही है, क्या कुछ सामने आ रहा है, क्योंकि 7 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है और अब तक भी छापेमारी चल रही है अंदर। देखिए जांच की टीम जो थी दिल्ली सेंट्रल कमेटी की वो चली गई है। ड्रग कमेटी जो आई थी 5 सदस्य उसमें थे, वो कुछ ही देर पहले अभी यहाँ से निकली है। हमने उनसे बात करने की कोशिश की थी लेकिन वो बिना कोई जवाब दिए गाड़ियों में सवार होकर यहाँ से निकल गए हैं। करीब 7 घंटे की पूछताछ के बाद निश्चित रूप से बहुत कुछ ऐसा उन्होंने यहाँ पे खंगाला होगा जो रिकॉर्ड वो लेकर गए हैं। कुछ दस्तावेज यहाँ से उन्होंने जुटाए हैं। दवा बनाने की जो प्रक्रिया थी उसको देखा है, कैसे सैंपल यहाँ पे अभी जो मौजूद होंगे जो काइसन फार्मा फैक्ट्री के भीतर अलग अलग प्रोडक्ट के, क्योंकि सभी प्रोडक्ट पे फिलहाल रोक लगा दी गई है। तो आखिरकार इस पूरी प्रक्रिया के बाद अब कमेटी क्या फैसला करेगी, कुछ कर्मचारियों से संभवतः मालिक से भी वो बयान लेंगी या लिए होंगे, क्योंकि अभी तक मीडिया को उन्होंने कोई जानकारी नहीं दी है कि किस किस से पूछताछ हुई है, क्या क्या पूछताछ हुई है, क्या क्या रिकॉर्ड जब्त किया है। लेकिन 7 घंटे लंबी इस प्रक्रिया में निश्चित रूप से उन्होंने पूरी प्रक्रिया को समझा है, दस्तावेज जब्त किए हैं और फैक्ट्री के भीतर अगर मैं दिखाऊं तो अभी भी
लाइट जल रही है, कुछ कर्मचारी संभवतः अभी भी भीतर अंदर हैं और टीम जो थी जांच करने वाली जो दिल्ली से सेंट्रल ड्रग कमेटी की, वो यहाँ से कुछ ही देर पहले अपनी तफ्तीश पूरी करके निकल गई। सुशांत, एक और चीज बताइए कि ये कंपनी कितनी पुरानी है, और दूसरी बात कि कफ सिरप जो बनाती है कंपनी, क्या ये सिर्फ और सिर्फ राजस्थान में सप्लाई करती है या फिर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पूरे देश भर में सप्लाई करती है कंपनी? देखिए 84 से ये कंपनी चल रही है, जो कंपनी की वेबसाइट पे डिटेल है। अभी ये साफ नहीं हो पाया है कि बाकी किस किस राज्य में दवा सप्लाई करती है, लेकिन राजस्थान में 1984 से 84 से ये कंपनी संचालित है। और आप ये देखिए कि कितने लंबे समय से ये कंपनी राजस्थान सरकार को दवा सप्लाई कर रही थी, क्योंकि कुछ साल पहले इस 2023 में भी इसी कंपनी की एक दवा को लेकर सवाल खड़े हुए थे। उस दवा पे बैन लगाया गया था, लेकिन बाद में फिर से इस कंपनी को टेंडर दिया गया और अब फिर से दवा सवालों के घेरे में है। हालांकि डेस्ट्रोमेथार्फिन जो दवा जिसकी वजह से जिसके सेवन के बाद बच्चे बीमार हुए और मौत हुई, राजस्थान सरकार का चिकित्सा विभाग जो है वो क्लीन चिट दे चुका है कि उस दवा के सेवन या उसके पीने से कोई नुकसान नहीं हुआ था। अपनी अपनी केस हिस्ट्री की वजह से बच्चों की जाने गई हैं, लेकिन चूंकि कंपनी सवालों के घेरे में थी, बवाल ज़्यादा बड़ा था, लिहाजा सेंट्रल से टीम आई है और उन्होंने नए सिरे से अपनी जांच की है। और अगर वो इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जांच में जो तथ्य फैक्ट दिए गए हैं उससे संतुष्ट नहीं होंगे, तो फिर इस कंपनी का जो लाइसेंस है उसे भी कैंसिल किया जा सकता है। और सुशांत, एक और चीज कि ये सिर्फ यहीं पर छापेमारी चल रही थी या राजस्थान में अलग अलग जगह, कई दूसरी जगह भी खबर है छापेमारी की? देखिए अलग अलग जगह छापेमारी नहीं है अभी, तो केवल काइसेंस फार्मा की ही जांच के लिए ये टीम दिल्ली से आई थी और आज कल ये टीम आई थी। कल उन्होंने कुछ सैंपल जुटाए थे, विभाग के अधिकारियों से मुलाकात की थी, पूरी अभी तक की जो अपडेट है इस मामले में उसको समझा था। और उसके बाद आज सुबह 12 बजे से मैं जहां अभी खड़ा हूं, ये काइसेंस फार्मा की यही वो फैक्ट्री है। आप तस्वीरें देख पा रहे होंगे, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इस फैक्ट्री के गेट पर ताला था, लेकिन आज जब हम यहाँ पर पहुंचे थे तो 2 गाड़ियों की तस्वीरें हमने दिखाई थी और ये ताला खुल चुका था, अंदर टीम मौजूद थी। भीतर की कुछ तस्वीरें भी हमने दिखाई, जो टीम के कर्मी थे वो जब इंस्पेक्शन कर रहे थे, हालांकि मीडिया से बात उन्होंने नहीं की। और जब वो यहाँ से निकल कर कुछ देर पहले गए तब भी हमने जानने की और ये समझने की कोशिश की कि आखिरकार 7 घंटे का हासिल क्या है, क्या क्या उनको ऐसा मिला है जिससे वो आगे की अपनी तफ्तीश को कैरी करेंगे, किस तरीके से काइसेंस फार्मा के प्रोडक्ट पर, दवाओं पर सवाल खड़े हो रहे हैं, उनका क्या कोई जवाब मिला। लेकिन संभवतः शायद वो अभी बताने की स्थिति में नहीं होंगे। अपनी जांच को पूरी करने के बाद जो सरकार को रिपोर्ट सौंपी जाएगी, हो सकता है वो फिर मीडिया के पास आए और उसके बाद इस काइसेंस फार्मा को लेकर जो दवा बनाती है उसका क्या भविष्य होगा, क्या फ्यूचर होगा, वो इसी कमेटी की रिपोर्ट के बाद ही तय हो पाएगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सुशांत आपका इस जानकारी के लिए। लेकिन अब एक और रिपोर्ट आपको इससे जुड़ी हुई ग्राउंड से दिखाते हैं, हमारे सहयोगी ने भेजी। एक सवाल सर, एक सवाल सर, एक सवाल सर, देखिए ये सेंटर से जो टीम आई है वो लगातार यहाँ पर करीब 7-8 घंटे की पूछताछ के बाद निकली है। गाड़ियों में बैठकर जा रहे हैं और मीडिया से बात करने को तैयार नहीं है। हम लगातार सवाल कर रहे हैं, लेकिन सवाल का जवाब देने को तैयार नहीं है। 12 बजे से ये टीम जो है वो यहाँ पर थी। हम एक बार फिर से कोशिश कर रहे हैं, काइसेंस फार्मा की फैक्ट्री के बाहर जांच पूरी होने के बाद ये टीम यहाँ से निकलती हुई। सर, क्या बातचीत हुई है, क्या पूछताछ हुई है? एक सवाल का जवाब दे दीजिए। केवल हाथ जोड़ रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे। सर प्लीज, ये आप देख सकते हैं, ये टीम काइसेंस फार्मा के बाहर ये गाड़ी अभी रवाना होते हुए ये जो टीम आई थी उसके सदस्य, और ये फैक्ट्री आप देखिए, इसी फैक्ट्री में आज सुबह 12 बजे से पूछताछ चल रही थी। करीब 7-8 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद फाइनली ये टीम यहाँ से रवाना हुई है। टीम ने पूरी प्रक्रिया को समझा है कि दवा कैसे बनाई जा रही थी, मानकों पर कितनी वो खरी उतर रही थी, प्रक्रिया क्या है, गुणवत्ता क्या है और किस तरह से फैक्ट्री के भीतर उन्होंने पूरा इंस्पेक्शन किया है, पूरा रिकॉर्ड खंगाला है और ये जानने समझने की कोशिश की है कि आखिरकार इस दवा जो इस फैक्ट्री में बन रही थी
डेस्ट्रोमिथार्फिन, उसके सेवन से बच्चे बीमार कैसे हुए, नहीं हुए, और सवालों के जवाब भी लेने की कोशिश की है। हालांकि मीडिया से बात करते हुए वो अभी केवल हाथ जोड़कर गए हैं, किसी भी सवाल का जवाब उन्होंने नहीं दिया है। कैमरामैन जसराज के साथ सुशांत पारीक, एनडीटीवी, जयपुर।